हेलो फ्रेंड्स, आई एम राजीव एंड वेलकम टू माय चैनल एमईटी यानी मॉडर्न एक्सपेरिमेंट एंड टेक्नोलॉजी में। सो फ्रेंड्स, आज हम दिखाएंगे कि एक कन्वेंशनल डिटेक्टर को कैसे कनेक्टेड किया जाता है, इसकी वायरिंग कैसे होती है। ठीक है, इसका पूरा फुल इंस्टॉलेशन प्रोसेस हम आपको अभी आज दिखाएंगे। ठीक है, तो इस वीडियो के आखिर तक आपको एक डिटेक्टर को कैसे वायरिंग करना है, कैसे इसका कनेक्शन करना है, ये एकदम फुल्ली डिटेल्स में आपको पता चल जाएगा। तो इस वीडियो को बिल्कुल मत करना, ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारा डिटेक्टर का बेस जो अपोलो 65 सीरीज़ का है। ठीक है, ये एक 4x4 पीवीसी बॉक्स 4x4 इंच के पीवीसी बॉक्स के ऊपर ऊपर वाले कवर के ऊपर इंस्टॉल किया हुआ है। ठीक है, तो चलिए इसके पहले पिन देख लेते हैं। ये है अर्थ पिन। अर्थ पिन मतलब हम अगर 3 कोर केबल यूज़ कर रहे हैं तो 3 कोर केबल का जो अर्थ का जो वायर है वो आके हमारे अर्थ पिन पे कनेक्टेड होगा। ठीक है, तो ये हमारे डिटेक्टर के अर्थ है। ठीक है, अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि L1 आउट के मतलब आउट से आप समझ सकते हैं कि ये क्या है। आउट का मतलब होता है कि इस डिटेक्टर से किसी एक जगह पे और डिटेक्टर से कनेक्शन जा रहा है। ठीक है, इस डिटेक्टर पे किसी और डिटेक्टर पे या किसी और डिवाइस पे कनेक्शन जो जा रहा है, निकल रहा है बाहर इस डिटेक्टर से कनेक्शन, तो हम यहाँ पर L1 आउट को यूज़ करते हैं। और हमारे जो रिस्पॉन्स इंडिकेटर है, रिस्पॉन्स इंडिकेटर के जो हमारे रेड वायर होता है मतलब मेन वायर होता है, उसको हम क्या इस L1 आउट से ही निकलते हैं। ठीक है, तो L1 आउट पे क्या क्या कनेक्टेड होता है? L1 आउट पे कनेक्टेड होता है हमारे जो RI के इंडिकेटर के जो रेड लैंप है वो रेड वायर है वो, और हमारे जो इस डिवाइस से दूसरे डिवाइस में जाने वाले जो वायर होता है वो उसके जो रेड वायर है। ठीक है, अभी आते हैं L1 इन। L1 इन का मतलब क्या होता है कि किसी एक डिवाइस से निकला हुआ जो आउट निकलता है वो आके एक डिवाइस के इन पे कनेक्टेड हो जाता है। ठीक है, अगर आप सिंगल लाइन सर्किट जानते हैं, पहले वाले वीडियो देखें तो ये आप समझ में आ जाएगा। किसी और एक डिवाइस से निकला हुआ आके L1 इन पे जाता है, और डायरेक्ट पैनल से भी अगर निकलेंगे तो भी आके वो L1 इन पे ही कनेक्टेड होंगे। ठीक है, आर माइनस के मतलब क्या होता है कि आर माइनस पे हमारे जो रिस्पॉन्स इंडिकेटर के जो नेगेटिव पॉइंट होता है मतलब ब्लैक वायर, वो आके हमारे आर माइनस पे कनेक्टेड होता है। रिस्पॉन्स इंडिकेटर क्या है कि किसी एक घर में अगर वो घर क्लोज्ड है तो उस घर के अंदर आग लग गया है, तो हम कैसे समझेंगे कि रिस्पॉन्स इंडिकेटर के माध्यम से हम उस घर के बाहर एक इंडिकेशन देते हैं। ठीक है, तो उस इंडिकेशन के माध्यम से हम समझते हैं कि उस घर में आग लग गई है। तो उस रिस्पॉन्स इंडिकेटर के जो नेगेटिव टर्मिनल है मतलब ब्लैक वायर है, उस ब्लैक वायर को हम इस टर्मिनल में कनेक्ट करेंगे, आर माइनस में हम कनेक्ट करते हैं। ठीक है, ध्यान से देखिए, आर माइनस में हम रिस्पॉन्स इंडिकेटर के जो ब्लैक टर्मिनल है उसको, ब्लैक वायर है उसको कनेक्ट करते हैं। ओके, अभी हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है L2 का मतलब क्या होता है? L2 न्यूट्रल पॉइंट होता है। ठीक है, ये जो टर्मिनल है ये ने यूजुअली न्यूट्रल को कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। मतलब हमारे L1 के जो L1 टर्मिनल पे जो वायर था उसका जो न्यूट्रल पॉइंट है मतलब लूप 1 इन का पॉइंट और आउट का जो न्यूट्रल पॉइंट है वो दोनों ही L2 पे हम यूज़ करते हैं। ठीक है, और ये जो बॉक्स है, ये बॉक्स हम ऊपर पीवीसी का जो पीवीसी बॉक्स लगा देते हैं और इसके अंदर ये मिडिल पर्ल पे एक छेद कर लेते हैं, जिससे क्या होता है कि पीवीसी बॉक्स से वायर सीधे निकलता है और हम कनेक्शन कर देते हैं। ठीक है, और आप देख सकते हैं कैसे 2 जिप्सम स्क्रू की मदद से इस बेस को पीवीसी बॉक्स के ऊपर वाले कवर में इंस्टॉल करके रखा हुआ है। ठीक है, तो चलिए अब हम इसके डिवाइस को भी देख लेते हैं। ये बेस है, चलिए डिटेक्टर को देखते हैं। ये रहा हमारा अपोलो 65 सीरीज़ का डिटेक्टर, आप देख सकते हैं। सो ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ये अपोलो 65 सीरीज़ का एक डिटेक्टर है और इस डिटेक्टर में 4 पिन लगा हुआ है। देखिए यहाँ पर आप 4 पिन देख सकते हैं, यहाँ पर 4 पिन लगा हुआ है। जो पिन हमने आपको बताया था कि वो जो डिटेक्टर के बेस है उस बेस के साथ लॉकिंग हो जाएगा। ठीक है, तो अब ये जाके ये डिटेक्टर एक्टिव होगा। तो आप देख सकते हैं इसके बाहर 2 स्टेडी लाइट है मतलब LED लाइट है। अगर ये हमेशा ब्लिंक करता है, पावर एक्टिव होने की वजह से ये ब्लिंक करता है, लेकिन अगर किसी भी कंडीशन पे फायर हो गया है तो ये ब्लिंक करना बंद कर देगा, स्टेडी रहेगा। अब ये रहा हमारा बेस और ये रहा हमारा डिटेक्टर। तो चलिए इस बेस को और इस डिटेक्टर को एक साथ कैसे लगाते हैं वो भी हम देख लेते हैं। ठीक है, तो इस बेस में आप देख सकते हैं, तो इस बेस में आप देख सकते हैं ये बेस और डिटेक्टर में कुछ डिफरेंस है। ठीक है, तो इस बेस को आप ऐसे देख लीजिए, इस बेस के अंदर बहुत सारे लॉकिंग सिस्टम्स हैं। ठीक है,
और जो डिटेक्टर है, डिटेक्टर में भी आप डिटेक्टर के नीचे भी आप देख सकते हैं कि डिटेक्टर में भी लॉकिंग सिस्टम है। तो डिटेक्टर को ऐसे पकड़िए और ऐसे देखिए, पहले देख लीजिए कि लॉकिंग सिस्टम किधर पे है, कैसे लगा हुआ है, ठीक है। अब उसके बाद आप डिटेक्टर को ऐसे बैठा दीजिए और इसको घुमा के लॉक कर दीजिए, तो ये डिटेक्टर ऐसे ही बैठ जाएगा, ठीक है। फिर से देख लीजिए इसको कैसे क्या करता है। इसको घुमा के खोल भी ऐसे ही घुमा के उल्टे दिख में घुमा के खोलिए, रिवर्स में घुमा के खोलिए और फॉरवर्ड में इसको फिर से घुमाइए तो ये लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो और ऐसे ही इसको सीलिंग में इंस्टॉल कर सकते हैं पीवीसी बॉक्स के जरिए। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा है? अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और वीडियो को लाइक कीजिए, और कुछ जानना है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। आप इस जो पैनल को देख रहे हैं, इस पैनल के ऊपर भी और एक वीडियो आने वाला है, वो नेक्स्ट वीडियो इस पैनल के ऊपर ही होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल पे बने रहिए और जो नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। आप सभी से फिर से मुलाकात होगी हमारी अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।